हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ आलू पेटीज़ बर्गर, जिसमें मैं चीज़ स्टफ़ करके बनाऊँगी। तो ये चीज़ स्टफ़ आलू बर्गर है, तो जिससे जब इसको आप कट करेंगे तो ये चीज़ बिल्कुल अच्छे से ये खिंचती है, जैसे खिंचेगी। तो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं इसको बनाने के लिए मुझे कितने। सबसे पहले लिया हुआ है यहाँ 5 से 6 मैश्ड पोटैटोज़, जिसे मैंने बॉईल किया है, छिलके से मैश कर लिया है। चीज़ ली है, एक ब्रेड ली है, नमक, मिक्स हर्ब, रेड चिली फ्लेक्स, ये तीनों सीजनिंग के लिए चाहिए। और इसके अलावा मैंने लिया है ब्रेड क्रम, और ये लिया है मैंने 6 स्लाइसेस लिए यहाँ पे, 6 से 5 स्लाइसेस प्याज की, एक हरी मिर्ची, ये लाल टमाटर है जिसे इसे भी मैंने स्लाइस कर लिया है प्याज की तरह, और शिमला मिर्ची और नींबू। तो सबसे पहले लेंगे हरी मिर्ची और इसको करेंगे अच्छे तरीके से फाइन चॉप, और फाइन चॉप करके इसे डाल देंगे मैश्ड पोटैटोज़ में। तो ये हो गई फाइन चॉप। तो अब जो ग्रीन चिलीज़ है इसमें मैं डाल रही हूँ। अब लूँगी कैप्सिकम, उसको फाइन चॉप करूँगी, और उसके बाद इसको फाइन चॉप करने के बाद इसे भी डाल दूँगी मैश्ड पोटैटोज़ में। अब कर रही हूँ मैं लेमन को कट बीच से, हाफ़ कट करने के बाद हाफ़ लेमन इसमें मैं डाल दूँगी। तो ये हाफ़ लेमन जूस मैंने इसमें डाल दिया है। अब क्या करना है, ये जो मैंने रेड चिली फ्लेक्स लिया था इसको डालूँगी, 1 चम्मच में डाल रही हूँ यहाँ पे। अब लूँगी इसमें नमक, इसमें नमक डाल देंगे, नमक भी डालेंगे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। डाल दिया मैंने नमक। अब मैं डाल रही हूँ इसमें मिक्स हर्ब, इसको भी थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लेंगे। हाफ चम्मच के करीब मैंने डाल लिया है। अब क्या करना है, बस सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करना है, ताकि जो इंग्रेडिएंट मैंने इसमें डाला है वो अच्छे से आलू के साथ मिक्स हो जाए। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसकी बनाएंगे पेटीज़। पेटीज़ बनाने के लिए हाथ में लेंगे एक पोर्शन, और उसके बाद इसको बीच से थोड़ा सा इसको प्रेस करके उसमें चीज़ स्टफ़ करेंगे। और उसके बाद ये देखिए स्मॉल पीस है, आप चाहें तो इसे ग्रेट करके डाल सकते हैं चीज़ को। अब इसका मुंह ऊपर से दबा के बंद कर देंगे और वापस इसे पेटीज़ का शेप दे देंगे। तो ये मैंने दे दिया है। अब क्या करना है, एक कटोरी में लेना है कॉर्नफ्लोर, और कॉर्नफ्लोर में डालेंगे थोड़ा सा पानी, और उसके बाद इसे घोल लेंगे अच्छे से ताकि इसमें लम्स ना रहे। अब जो मैंने आलू की पेटीज़ बनाई थी उसको कॉर्नफ्लोर में डिप करेंगे। इसे ऊपर नीचे हर तरफ से इसको अच्छी तरीके से कोट कर लेंगे इसमें। अब इसके बाद मैं इसे डालूंगी ब्रेड क्रम्ब वाली प्लेट में। इससे क्या होगा, कॉर्नफ्लोर की वजह से बहुत आसानी से ब्रेड क्रम्ब इसमें चिपक जाएगा। तो ये बिल्कुल तैयार हो चुका है इसी तरह। अब इसको सेकेंगे। तो अब क्या करना है, जो मैंने ब्रेड ली थी, ब्रेड को बीच से मैं हाफ़ कट करूँगी और इसे अच्छे तरीके से सेकने के प्रोसेस पे चलते हैं। तो यहाँ ब्रेड और जो मैंने आलू पेटीज़ बनाई थी दोनों को सेकेंगे। तो सबसे पहले लेंगे 2 टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल, और इसकी जगह आप यूज़ कर सकते हैं बटर, और उसके बाद इसमें मैं डालूँगी आलू पेटीज़। अब इसको मैं सेक लूँगी, इसको टर्न करके दूसरी तरफ भी सेकूँगी, थोड़ा ऑयल और डाल दे रही हूँ मैं। जो ब्रेड है वो मैं सिर्फ एक ही साइड सेक रही हूँ, दूसरे साइड में ब्रेड को बिल्कुल नहीं सेकूँगी।
आप चाहें तो दोनों साइड सेक सकते हैं, या फिर चाहें तो इसे बिना सेके अगर यूज़ करना चाह रहे हो तो आप वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ब्रेड देखिए एक तरफ से गोल्डन हो गई है, तो मैंने निकाल लिया प्लेट में। ये आलू पेटीज़ है, आलू पेटीज़ भी मैंने दोनों तरफ से इसे अच्छे से सेक लिया है। तो अब इसे भी निकाल लेती हूँ मैं प्लेट में। अब बस सारी चीज़ों को असेंबल करना है। तो सबसे पहले लूँगी एक स्लाइसेस पे टोमेटो सॉस और दूसरे वाले पे डालूँगी मैं चिली सॉस, और इसे अच्छे तरीके से ब्रेड के ऊपर इसमें मैं स्प्रेड करूँगी। ये मैंने कर लिया स्प्रेड। अब इसमें मैं आलू पेटीज़ जो है वो इसको इसमें रख दूँगी, और इसके ऊपर मैं टमाटर और प्याज की स्लाइसेस रखूँगी। ये अनियन स्लाइसेस हो गई, और ये टोमेटो स्लाइसेस ये मैंने रख लिया। आप चाहें तो इसमें मेयोनीज़ ऐड कर सकते हैं। अब उसके बाद ये बिल्कुल तैयार हो चुका है आलू पेटीज़ चीज़ स्टफ्ड आलू पेटीज़ बर्गर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।